नज़र ही नहीं आ रहा। अब देखो भाई आपके भाई ने स्टार्ट कर लिया गाड़ी स्टार्ट। अब लगाते हैं गियर बिस्मिल्लाह पढ़ के भाई। लग गया पहला गियर। अब चले चल भाई चल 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 चल। क्या बात है। अस्सलाम वालेकुम। सो गाइस कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे। जैसा कि मैं हूँ आपका भाई मोहम्मद अयाज और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ही देख रहे हो। और क्या देख रहे हो तो भाई आज का सीन कुछ इस तरह से है कि आज आपके भाई ने चलाना है इस ट्रैक्टर को। देख लो भाई अपना 11 है भाई, आम ट्रैक्टर नहीं है, बहुत ही अच्छा। और भाई इस मॉडल भी चेक करो और इसकी शो पीस चेक करो यार। आप देखने वाली चीज़ देखो क्या चीज़ है। देखो माल का है ना, बिल्कुल एकदम न्यू हमने ट्रैक्टर लिया हुआ है। और सीट तो काफ़ी अच्छी है ना। ओह अच्छी बात से मुझे याद है आपको पंजाब का मौसम चेक कराऊँ यार। वैसे तो पंजाब में आप देख सकते हैं बादल शादल बहुत छाए हुए हैं। और पंजाब में आप सबको जैसे पता है कि गर्मियों के मौसम में बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। झूठ बोल रहा है। नहीं यार, मेरा कहने का मतलब ये था कि गर्मी। और वैसे आपको तो पता ही है ना कि पंजाब की एक बहुत ही खूबसूरत और अच्छी बात यह है कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और सर्दियों में बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। अरे कहना क्या चाहते हो। ये तो मुझे वो बात याद आ गई ना, वो कहते हैं ना कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब बहुत बारिश आता है तो बहुत पानी आता है। ऐसे वही बात हुई ना। चलो कोई बात नहीं भाई, छोड़ो। तो भाई सीन ये है कि आज हम लोगों ने ये ट्राली नहीं है भाई, ये प्लेटें वगैरह थी आपके भाई ने बनाई है। देखो तो भाई आप सामने देखो, ये ट्राली नहीं है, ये प्लेटें थी जो आपके भाई ने बनाई है। अभी मैंने तो नहीं बनाई, वैसे मैंने ठीक की हैं अच्छी तरह से, मतलब इनको बनाया है अच्छी तरह से। और इस तरह से हमने ये इसको ट्यूबवेल चलाया हुआ था जो अभी हमने ऑफ़ कर दिया, बंद कर दिया। चलो वो सीन आपको बाद में दिखाएंगे। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, मतलब 4, 5, 10 लोगों ने देख लिया तो फिर बनाएंगे और भी वीडियो, नहीं तो फिर 1-2 साल के बाद फिर बनाएंगे। ऐसे तो नहीं होता है। तो सीन ये है कि आपके भाई ने ट्रैक्टर चलाना है और ट्रैक्टर चलाना है वो भी 11। कहाँ लेके जाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जिसने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से मारो सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को भी दबा दिया करो यार। अपना चैनल समझ के कब से बोल रहा हूँ आपको, बोल के मेरा गला ख़राब हो गया, लेकिन आप लोगों के मानते भी नहीं हो। पता नहीं, मैंने आपको ऑफ़र भी दी थी 10-15 रुपये वाली, वो भी आप नहीं मान रहे। तो कैसा बनाया जाए आपको। वैसे आज पंजाब का मौसम बहुत अच्छा है यार, बहुत अच्छा मौसम है। आप देख सकते हो हर तरफ बादल और बादल छाए हुए हैं। तकरीबन लगता है कि आजकल बारिश होने वाली है। जैसे बारिश होगी वो भी हम सीन रिकॉर्ड करेंगे और आप तक पहुंचाएंगे। तो जो सीन है वो भी हम स्टार्ट करते हैं, दिखाता हूं मैं आपको। वाह क्या बात है भाई, छाँव देखो ना। हमने इधर कुछ पेड़ वगैरह लगाए हुए हैं जिनको हम सराइकी ज़बान में कहते हैं टाली वगैरह। तो आपके भाई ने भाई रेस्पॉन्स ले लिया है, पोजीशन अपनी ले ली है और ऑल कमांड एक्शन में आ गए हैं। और हम पहुंच चुके हैं भाई ट्रैक्टर की सीट पे। देखो स्टीयरिंग चेक करो, ज़बरदस्त है। और उसके बाद मीटर चेक करो यार, मेरे ख्याल में ये रेस का मीटर था। तो आपके भाई ने इतनी स्पीड दी है कि यार कुछ, ये पिछली बार हमने वो स्पीड लगाई थी ना, आपको तो पता है ना कि हम बहुत ज़्यादा स्पीड में वो क्या कहते हैं, हाँ आते रहते हैं ना, अखबारों में हमारा नाम आता रहता है। तो इस वजह से यार इसका थोड़ा मीटर टूट गया है, उसको छोड़ो। और ये मीटर चेक करो, उल्टा है क्या, नहीं यार ये लगा हुआ इस तरह से है। चलो कुछ नहीं, मैला हो चुका है, मिट्टी लगी हुई है, साफ़ सुथरा कर लेंगे इसको। आप किसे देख रहे हो। अब इसको स्टार्ट करते हैं, फिर आपको आगे की लोकेशन दिखाते हैं। बाकी पोजीशन वगैरह देख लो, बहुत अच्छा है ना। नया लिया है यार हमने, कितने का लिया है वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन इतनी बातें एकदम एक ही व्लॉग में नहीं बता सकते, समझा करो यार। रुको जरा सब्र करो। तो सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से फिर से बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लो ना यार सब्सक्राइब। बोलने दे तकलीफ हुआ है बेचारे को, बोल हाँ। तो भाई लोग चाबी हमारे पास आ चुकी है, देख सकते हो ओरिजिनल चाबी है भाई। वो कैसे लगाते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, इसको ऐसे पकड़ना है और ऐसे, ये देखो ये एकदम लग जा भाई, लग जा। वाह क्या बात है भाई, लाइट भी ऑन हो चुकी है यार, चेक करो भाई। उस सर पे भी देखो। अब क्या करना है, अब दबानी है सीधा ये देखो क्लच, ये दब गई क्लच। ओए होए क्या बात है। और ये चेक करो, इसको हटा भाई। अब इसको हमने दबाना है और देखना फिर होता क्या है, धमाका। पहले इसको तो फ्री कर लें, गियर फ्री कर लेना चाहिए अगर कभी चलाना हो ना। ओके हो गया सब, क्लच दबा के फिर बिस्मिल्लाह पढ़ो। और इस तरह कहाँ गया यार, बोलोगे फिर नज़र ही नहीं आ रहा। अब देखो
भाई आपके भाई ने स्टार्ट कर लिया गाड़ी, स्टार्ट। अब लगाते हैं गियर, बिस्मिल्लाह पढ़ के भाई। लग गया पहला गियर। अब चले, चल भाई, चल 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 चल। क्या बात है, अच्छी चला रहा हूँ ना मैं, बहुत अच्छी चला लेता हूँ। तो बस इसको ऑफ करते हैं ना, बहुत हो गया। तो फिर इसको पकड़ना, ये हो गया, मजा आया। तो फिर बोलोगे यार इतना ही चलाना था बस। तो दरअसल बात यह है भाई लोग कि हमने इसको ना धूप से लेकर छाँव तक ले आना था। वो देखो ना, वो पीछे आ चुकी थी धूप, तो आपके भाई ने इसको लेकर आया है, अभी लेकर आया है छाँव तक। वो इसलिए क्योंकि अभी एक लड़का आना है, वो आपको सामने मोटर पर ही नज़र आ रही होगी, वो देखो सामने वाली। हाँ, तो इसको हमने उठा के इसके ऊपर डाल देना है। तो फिर उसके बाद चलाएंगे। अभी टेंशन नहीं लेनी, बहुत लंबा सफ़र है, फिर बहुत अच्छा व्लॉग भी कंप्लीट हो जाएगा। 5-6 मिनट का व्लॉग है, कंप्लीट देखना है आप लोगों ने। और अपना यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो यार, बहुत तंग आ चुका हूँ। अगर आप लोगों ने ऐसे ही चलता रहा ना, फिर हम लोग वीडियो बनाना छोड़ देंगे। झूठ बोल रहा है। फिर बाद में ये नहीं बोलना कि भाई आपने वीडियो बनाना छोड़ दिया, ऐसा किया है वैसा किया है। तो फिर समझा करो ना यार, तो ये बात अच्छी नहीं है। सब्सक्राइब कर दो, ओके। बाद में फिर वो लड़का आ जाए, फिर वीडियो को कंप्लीट करेंगे, बनाएंगे, आगे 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 तक बनाएंगे, मंजिल तक पहुंचेंगे। ठीक है, समझ गया ना? ठीक है, समझ गया।